हे गाइस, वेलकम बैक टू इन्फोर्दू। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपको मैं बताऊंगा कि अगर आपका आईफोन ऑन नहीं हो रहा तो आप उसको किस तरह ठीक कर सकते हैं। अक्सर आपका फ़ोन रिकवरी मोड पर स्टक हो जाता है या फिर एप्पल लोगो पर स्टक हो जाता है या फिर ब्लैक स्क्रीन शो कर रहा होता है। तो कोई भी प्रॉब्लम हो, आप बहुत ही आसानी से अपने फ़ोन को ठीक कर सकते हैं। तो इसके लिए हम यूज़ करेंगे Tenorshare रीआईबूट को। इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वहां पर क्लिक करके आप इस वेबसाइट पर आ जाएं और यहां पर आप देख सकते हैं कि ये 150 प्लस iOS प्रॉब्लम्स को ठीक कर सकता है। इसके अलावा अगर आपका फ़ोन रिकवरी मोड में स्टक हो, ब्लैक स्क्रीन पर स्टक हो, एप्पल लोगो पर स्टक हो या फिर ब्लैक स्क्रीन शो कर रहा हो, तो कोई भी प्रॉब्लम हो बहुत ही आसानी से उसको ठीक कर सकता है। तो फ्री डाउनलोड के बटन पर क्लिक करके इसको अपने कंप्यूटर में डाउनलोड कर लें और डाउनलोड करने के बाद इसको इंस्टॉल करें। इंस्टॉल करने के बाद इसको ओपन करें तो आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये 150 प्लस आईफोन की प्रॉब्लम्स को ठीक कर देता है, जिसमें स्टक ऑन एप्पल लोगो, आईफोन रीबूट और ब्लैक स्क्रीन वगैरह शामिल हैं। इसके अलावा अगर आपका आईफोन रिकवरी मोड में स्टक हो गया है तो भी आप उसको क्लोज कर सकते हैं। तो या फिर अगर आप चाहते हैं रिकवरी मोड में एंटर होना तो भी एक क्लिक की मदद से आप रिकवरी मोड में एंटर हो सकते हैं। तो अगर आपका आईफोन एप्पल लोगो पर स्टक है और ऑन नहीं हो रहा तो आप स्टार्ट के बटन पर क्लिक कर दें। तो यहाँ पर इसके दो ऑप्शन हैं, स्टैंडर्ड पेयर और डीप रिपेयर। स्टैंडर्ड पेयर की मदद से आप अपने आईफोन की तमाम प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर सकते हैं और वो भी डाटा लॉस किए बगैर। और डीप रिपेयर की मदद से आप आईफोन की मज़ीद प्रॉब्लम्स को ठीक कर सकते हैं, लेकिन इसमें आपके आईफोन का डाटा डिलीट हो जाएगा। तो आप इसको तभी चूज़ करें जब स्टैंडर्ड पेयर से आपका आईफोन ठीक ना हो। तो हम स्टैंडर्ड पेयर को चूज़ कर लेते हैं क्योंकि मोस्टली प्रॉब्लम्स इसी से ठीक हो जाती हैं। तो स्टैंडर्ड पेयर के बटन पर क्लिक करें और अपने आईफोन को USB डाटा केबल की मदद से PC के साथ कनेक्ट करें। तो यहाँ पर आपको आईफोन का मॉडल शो करेगा और आपको फर्मवेयर डाउनलोड करने का बोलेगा और इसके नीचे पाथ शो करेगा जहाँ पर ये फर्मवेयर फाइल सेव होगी। आप यहाँ से पाथ लोकेशन को चेंज भी कर सकते हैं। तो इसको डाउनलोड के बटन पर क्लिक कर दें। तो मेरे पास ये ऑलरेडी डाउनलोड हुई है फाइल। आपके पास यहाँ से 20 से 25 मिनट ले सकता है, डिपेंड करता है आपके इंटरनेट की स्पीड पर। तो फर्मवेयर पैकेज डाउनलोड होने के बाद यहाँ पर स्टार्ट स्टैंडर्ड पेयर के बटन पर क्लिक कर दें। फर्मवेयर डाउनलोड होने के बाद ये उसको अनजिप करेगा। यहाँ पर भी ये 3 से 4 मिनट ले सकता है और इस प्रोसेस के दौरान आप अपने आईफोन को बिल्कुल भी यूज मत करें। तो ये रिपेयरिंग प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगा। यहाँ पर ये 4 से 5 मिनट लेगा। अपने आईफोन को USB डाटा केबल की मदद से PC के साथ कनेक्ट किए रखें और इसको तब तक ना उतारें जब तक ये सारा प्रोसेस कंप्लीट ना हो जाए। तो यहाँ पर थोड़ा सा वेट करें। तो कुछ ही देर में ये सारा प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा और आपके आईफोन में जो भी कोई इशू होगा वो सॉल्व हो जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं स्टैंडर्ड पेयर कंप्लीटेड। तो इसने बहुत ही आसानी से हमारे फ़ोन को रिपेयर कर दिया है। तो इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वहाँ पर क्लिक करके आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। तो वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर करें और ऐसी और वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं एक और न्यू वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।